सलामुअलैकुम दोस्तों, खुशामदीद एक और एपिसोड के साथ। आज हमारे पास है तोशिबा की टॉप लोड वॉशिंग मशीन, जिसमें EB3 का एरर आ रहा था और इसकी क्लच मोटर जो है वो खुद ब खुद खींच रही थी। तो मशीन को हमने वर्कशॉप मंगवा लिया था। सबसे पहले इसकी सर्विस करेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गंदी थी और कस्टमर को हमने सर्विस भी रिकमेंड की थी। तो सबसे पहले इसको खोलेंगे, इसकी सर्विस करेंगे और उसके बाद उसके जितने भी पार्ट्स हैं इस पे काफ़ी ज़्यादा स्केल और रस्ट थी। तो हमने इसके डोर स्विच वगैरह जो हैं तमाम चीज़ों को पहले साफ़ किया था। तो फिर उसके बाद हमने इसका डोर स्विच चेंज किया है। तो इसके अंदर 3 डोर स्विच लगे हुए थे। ये कस्टमर सऊदी अरब से लेके आए थे। कोई 1-2 साल उन्होंने वहाँ पे इस्तेमाल की थी और उसके बाद कोई 6-7 साल इधर इस्तेमाल किया और इसकी सर्विस नहीं हुई थी। सबसे पहले इसको खोलते हैं, इसकी सर्विस करते हैं और उसके बाद इसके जो बाकी दोनों मसले हैं उसको हम स्टेप बाय स्टेप टेस्ट करेंगे और आपको दिखाएंगे भी। जैसा कि मशीन खुलना शुरू हो गई है, आप देख रहे हैं इसका ऊपर वाला रिंग हमने खोल लिया, काफ़ी गंदा है। और इसका ड्रम भी आपको दिखाते हैं, ड्रम भी काफ़ी गंदा है। ये खुलती है, इसकी सर्विस होती है। ये ड्रम इसका बाहर आ गया। इसमें भी हायर की तरह 4 नट लगे हुए हैं, जो कि सैमसंग और LG से बहुत कदरे आसान होता है इसको खोलना। मगर चूंकि ये 7-8 साल में खुली नहीं थी तो ये काफ़ी मुश्किल से हमसे खुली है। तो ड्रम इसका बहुत ज़्यादा गंदा है। तो बाकी इसकी हायर से क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि ये कस्टमर सऊदीया से लेके आए थे तोशिबा की। तो उधर भी 2 साल इन्होंने यूज़ की, इधर भी 7-8 साल यूज़ की है। तो ड्रम इसका काफ़ी ज़्यादा गंदा था, 8-9 साल में इसकी सर्विस नहीं हुई थी और कई जगह पे ज़ंग भी लगा हुआ था। जिस एरिया में कस्टमर रहते हैं उस जगह पे भी ज़ंग था। तो देखें, ये बिफ़ोर और आफ्टर की दोनों वीडियो आपके सामने हैं। ड्रम जो है बिल्कुल क्लीन हो चुका है, आउटर ड्रम भी क्लीन हो चुका है और ये भी हो चुका है। ये देखें, बिल्कुल साफ़ हो गई है। तो ये अंदर से भी ड्रम बहुत ज़्यादा गंदा था, इसका बाहर से भी बहुत ज़्यादा गंदा था। इसको फिट करते हैं और इसके बाद इसके दूसरे मसले की तरफ चलते हैं, जो कि मशीन को सिर्फ पावर ऑन करते हैं। आप देख रहे हैं मशीन को हमने ऑन किया और स्टार्ट नहीं किया और इसकी ये जो क्लच मोटर है ये खींच रही है। ये देखें, ये खींच रही है, ये छोड़ती है, खींचती है, छोड़ती है। इसमें 220 सप्लाई आ रही है, जो कि इसके ट्राइक का फॉल्ट है। ये देखें, अभी हमने इसको स्टार्ट भी नहीं किया, सिर्फ ऑन किया है और इसके अंदर जो है वो सप्लाई को खींचती है, छोड़ देती है, खींचती है, छोड़ देती है। और इस वजह से ये ना स्पिन कर रही थी ना कुछ और कर रही थी। और इस पे एरर एक शो होता था EB3, जो कि इसके डोर स्विच का एरर था। वो कुछ चीज़ें हम इसमें वीडियो में रिकॉर्ड नहीं कर सके। इसका जो PCB है उसको हमने रिपेयर किया है, उसके ट्राइस चेंज किए हैं और जो उसका डोर स्विच का इशू था, डोर स्विच इसका रिप्लेस किया है। और ये देखिए, अभी हमने इसको स्पिन पे लगाया है और ये बिल्कुल स्मूथ स्पिन कर रही है। तो अगर आपकी भी कोई वॉशिंग मशीन है जिसका मसला हल नहीं हो रहा, तो हमसे आप व्हाट्सएप पे भी रब्ता कर सकते हैं, यूट्यूब पेज पे भी रब्ता कर सकते हैं, टिकटॉक पे भी रब्ता कर सकते हैं। तो बेहतर यही है कि आप हमें व्हाट्सएप मैसेज छोड़ दें और जब हम देखें तो आपको रिप्लाई कर दें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।